साथ ही साथ हम शुक्रगुजार हैं मोटरवे हाईवेज और मोटरवे पुलिस के, गवर्नमेंट ऑफ केपी डिप्टी कमिश्नर स्वाब, ऑफिशियल पार्टनर जो डायरेक्टरेट ऑफ यूथ अफेयर्स केपी के हैं, गोबी स्पेस के भी। वी आर वेरी थैंकफुल टू यू दैट यू हैव स्पॉन्सर्ड दिस शो। थैंक यू। कौन वाला किधर है भाई? कैसा लग रहा है यहाँ? बहुत अच्छा लग रहा है। मैं पहली दफा आया हूँ। नहीं, हाँ, मैं बहुत दफा आई हूँ यहाँ पर। और ट्रॉफी वगैरह जीता है आप? अभी तक तो नहीं। अभी कुछ नहीं। अभी आप खुद चलाओगे? इसलिए लास्ट टाइम हुआ था लेकिन उसमें अंडर 19 था ही नहीं। अच्छा, सही, ओके, गुड लक। ऐसे रेस होनी चाहिए कि नहीं, इसलिए इतना बोल रहे। और ये जी 207 ने अपनी रेस मुकम्मल कर ली। जबरदस्त डॉक्टर नईम, जबरदस्त जबरदस्त।